अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल ग्रोइंग ग्रीन अपने तमाम व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को अपने चैनल पे खुश आमदेद कहता हूँ आज की वीडियो घरेलू पौधों की निगदाश के हवाले से है जो कि बहुत अहम होती है इस सिलसिले में मैं चंद आसान टिप्स आपको बताऊँगा जिसमें आप अपने गमले और बगीचे के पौधों का ख़्याल बहुत बेहतर तरीके से रख सकते हैं तो सबसे पहले अहम चीज़ जो होती है वह मिट्टी की खुदाई या गोडी कहते हैं इसके लिए किचन गार्डनिंग टूल्स में से आप बेलचा या स्पेड जिसे कहते हैं इस्तेमाल कर सकते हैं या इसके अलावा वो इंस्ट्रूमेंट भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे जड़ी बूटियाँ निकाली जाती हैं वो थोड़ा तेज़ होता है तो मिट्टी की गोडाई करने से मिट्टी के ऊपर की सतह सख्त नहीं रहती जबकि इस काम से एयरिंग में आसानी होती है एयरिंग यानी कि हवा मिट्टी के अंदर तक आसानी से जा सकती है दूसरे नंबर पर अंदर की अच्छी मिट्टी जो है वो बाहर आ जाती है यानी कि जो जरखेज़ मिट्टी होती है वो बाहर आ जाती है इससे नए पौधे लगाने में भी आसानी होती है आपने देखा होगा कि जब फसलें वगैरह जब नई लगती हैं तो लोग उसके लिए प्लोइंग करते हैं यानी कि गुडाई अच्छी खासी वो बड़ी बड़ी मशीनों के साथ होती है बस इसी पैटर्न पे हमने अपने घरेलू पौधों की भी गुडाई करनी होती है नए पौधा लगाने के लिए भी और जो पौधे लगे हुए हैं उनके लिए भी इस सिलसिले में आप 10 से 15 दिनों के बाद जो इसकी गुडाई कर लें तो बड़ा बेहतरीन रहता है इस तरह से जो मिट्टी की ऊपर पानी डालने से काई जम जाती है या सख्त हो जाती है मिट्टी वो सब बेहतरीन हो जाता है उसके अलावा आपने जब खाद डालनी हो तो खाद डालने से पहले जो इसकी गोडी करना बहुत ज़रूरी होती है इससे क्या है कि खाद अच्छी तरह से ज़मीन में रच बस जाती है और जब आप उसके बाद फ़ौर बाद पानी देते हैं तो उसकी जल्दी से जल्दी रिजल्ट्स आपको नज़र आ जाते हैं तो इस तरह से आप पौधों की हिफाजत के सिलसिले में सबसे पहले आप गुडाई जो इसकी करते रहें छोटे बड़े पौधे सभी की करनी है गमलों में करनी है इसके अलावा जो बागीचे में आपके पौधे लगे हों उनके साइड्स पे आप थोड़ी सी स्पेस बना के उसकी भी इसी तरह से गुडाई करके पानी फ़ौन आपने नहीं देना अगले दिन आपने इसमें डालनी है खाद और फिर उसके बाद आपने पानी देना है दूसरी चीज़ है कुदरती खाद और उसका इस्तेमाल इसके लिए मैंने ऑर्गेनिक कंपोस्ट जो है अपने पास रखी हुई है वे फाइव के का एक बैग है इसके ऊपर तमाम इंस्ट्रक्शन जो है इसमें बताई हुई है इसके अलावा जिसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी इसमें मैंशन है आप इस किस्म का पैक एक रखें तो काफ़ी दिनों तक आपके इस्तेमाल में रहता है क्योंकि गमलों में बहुत ज़्यादा मकदार में हम कंपोस्ट या कुदरती खाद नहीं डालते थोड़ी थोड़ी ज़रूरत होती है तो उसके लिए आप इस किस्म का पैक रख लें इसके अलावा आइंदा आने वाली वीडियोस में मैं इंशाल्लाह ताला जो नेचुरल कंपोस्ट है वो उसका तरीक़ाकार भी आपको बताऊंगा आप घर में भी बड़े आसानी से इसे तैयार कर सकते हैं सिर्फ थोड़ी सी टेक्निक की ज़रूरत होती है ये ब्लैक कलर की खाद जो है देखने में बड़ी अजीब सी लगेगी लेकिन इसमें कतन बदबू नहीं होती अगर अच्छे तरीके से आप बनाएँ इसी तरह से आप इनको थोड़ी थोड़ी मकदार में अपने जो पॉट्स हैं गमले हैं उनमें आप डाल दें और उसके बाद मिट्टी का लेवल जो है आप थोड़ा सा हिला के इसको ऊपर नीचे कर दें बड़े गमलों में आप तकरीबन पाँच से छः चम्मच समझ लें कि इसमें आप जो टी स्पून है, बड़े वाले चम्मच उस मकदार को आप इसमें डाल दें छोटे गमलों में तकरीबन तीन से चार टी स्पून लगेंगे ये डालने के बाद आप कोशिश करें कि जो शाखों पे और पत्तों पे खाद लगी है उसको झाड़ के आप नीचे गिरा लें वरना जब पानी के साथ मिलके वो जो है नुकसानदेह साबित हो सकती है वैसे भी कोशिश करें कि पानी ज़्यादा ना इर्द गिर्द खड़ा हो और ना ही इसके ऊपर खाद जो है पत्तों के ऊपर नजर आए तो इन सब चीज़ों को आपने ध्यान करना है इनडोर पौधों के लिए आउटडोर पौधों के लिए ये बड़ी बेहतरीन खाद है क्योंकि इसमें कुदरती एलिमेंट्स हैं इसमें कतान कोई केमिकल खाद जो है इसमें इस्तेमाल नहीं हुई इसके बाद पौधों को पानी देने के अवतारत जो उसके सिले में बात कर लेते हैं जब शदीद गर्मी हो जैसे कि आजकल मौसम गर्मियों का स्टार्ट हो चुका है तो उसमें आप कतन पानी पौधों को ना दें दोपहर के टाइम दोपहर के टाइम ख़ास तौर पर इसके लिए बेहतरीन टाइम जो है या तो सुबह का है जिस वक्त अभी रोशनी शुरू हुई होती है सुबह से मुराधे के सात आठ बजे तक नौ बजे तक आप दे दें तो पौधे जो है तो नशोनम होती है या फिर शाम के टाइम जब साय लंबे हो जाते हैं पाँच से छः बजे के दौरान तो गर्मियों में आप उस वक्त पानी दे सकते हैं इसी तरह से सर्दियों में तो हाँ, कोई मसला नहीं है आप किसी टाइम भी दे दीजिए लेकिन इन दो टाइम्स का ख़ास तौर पे ध्यान करना है दोपहर के टाइम इस वजह से नहीं पानी देना चाहिए कि जो नरम नाजुक पौधे हैं उनके लिए बड़ा ये नुकसानदेह होता है टेम्परीचर का जो चेंज है वो आम इंसान के लिए भी जब एकदम से चेंज आता है तो तबीयत ख़राब हो जाती है इसी तरह से ये भी जानदार हैं इनके लिए भी आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि ज़्यादा टेम्परेचर का चेंज ना हो अगली चीज़ जो हम बात करेंगे वो पौधों की सफ़ाई है जी बिल्कुल आपने सही सुना पौधों की सफ़ाई की जब भी बारिश होती है मौसम अच्छा होता है उसके साथ आंधी आ जाए तो मौसम तो खुशगवार हो जाता है और पौधे भी इसमें झूमना शुरू हो जाते हैं काले काले बादल ठंडी ठंडी हवा के साथ साथ रिमझिम की फुहार पैदा बनाते हैं तो बहुत मज़ा आता है लेकिन इसके बाद जब मौसम सही होता है तो आप देखेंगे कि पौधे अमूमन उनके पत्ते जो है गंदे हो जाते हैं मिट्टी के निशान लग जाते हैं हम पौधों को इंतखाव अपने घर की खूबसूरती के लिए करते हैं इस खूबसूरती को चार चांद तभी लगेंगे जब आप इनकी मुनासिब देखभाल करें यानी कि इसकी सफ़ाई पत्तों की भी करते रहें जो डेकोरेशन प्लांट्स होते हैं यानी कि ख़ूबसूरती के लिए जो सजावटी पौधे होते हैं उनके पत्ते नॉर्मली सख्त होते हैं छोटे साइज़ में हो या बड़े साइज़ में हो वो थोड़े सख्त होते हैं इनकी सफ़ाई के लिए सबसे अहम काम तो है कि जब आप वाटरिंग करते हैं यानी कि पानी देते हैं उस वह तो आप बहाड़ डाल के उसको साफ़ कर सकते हैं इसके अलावा जो शावर बॉटल होती है उसके साथ ये जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इसके साथ भी आप इसे साफ कर सकते हैं नॉर्मल जो शावर कैप्स होती हैं बॉटल्स उनको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी सफ़ाई के लिए इस सफाई के बाद जो ये दोबारा खिल उठते हैं जो फौरी तौर पे इनके ऊपर गंदगी होती है वो उतर जाती है थोड़ी देर आप इस पर फुहार डालते रहें ताकि मट्टी वगैरह मुकम्मल तौर पे साफ़ हो जाए उसके बाद ये दोबारा निखरे हुए पत्ते आपको आपके गैराज को आपके घर को दोबारा से मज़ीद खूबसूरती में इजाफा कर देंगे इसके अलावा आप पानी इस्तेमाल अगर नहीं करना चाहते तो चूँकि पत्ते कुछ इस किस्म के डेकोरेटिव प्लांट्स के होते हैं कि जिनको आप कपड़े की मदद से भी साफ़ कर सकते हैं एक साफ कपड़ा लीजिए उसको आप आराम से बड़े नरम हाथों से इन पत्तों की सफ़ाई करते रहें जहाँ जहाँ पर आपको गंदगी नज़र आती है उसको आप साफ़ करते रहें इन पत्तों की सफाई करने के साथ साथ आप इसकी स्टेम वगैरह के ऊपर भी अगर कोई गर्द लगी हुई है तो उसको आप पानी की फुहार मार के साफ़ कर सकते हैं पत्तों की सफाई के साथ साथ अब बात हो जाए गमले की ओवरऑल मेंटेनेंस की तो उसमें सबसे पहले तो पौधे के सिस्टम में मैं आपको बता दूं कि जो पत्ते गल सड़ जाते हैं और उसके साथ अभी तने के साथ इंटेक्ट होते हैं यानी कि साथ ही लगे हुए नज़र आ रहे होते हैं तो आप एक या दो दिन के गैप के बाद या एक हफ्ते के गैप के बाद उसको मोनिटर करें अगर वो ज़्यादा गलता जा रहा है सड़ता जा रहा है बिल्कुल खुशक होता जा रहा है तो आप उसे उतार कर फेंक दें एक साइड पर क्योंकि वो फिर वहाँ से गमले के अंदर गिरेगा एक एक करके दो दो करके पत्ते उसमें गिरते जाते हैं और उससे सफ़ाई नहीं रहती बल्कि उन पत्तों के नीचे मुख्तलिफ किस्म के जो है कई मरतबा ऐसा होता है कि कीड़े पलते रहते हैं तो सफाई के मैार को बरकरार रखने के लिए क्योंकि पत्ते जब गल छ जाते हैं तो उसके पीछे ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ गर्मी की वजह से गले हों सड़े हों बल्कि उसमें ये भी चांसेज़ हो सकते हैं कि, कि किसी बीमारी की वजह से वो खराब हुए हों तो बेहतर है कि आप उनको उतार दें उनको उतारने से ये फ़ायदा होता है कि वो बीमारी आगे नहीं बढ़ती या उसके अलावा पत्तों के ऊपर सफ़ेद सफ़ेद अगर आपको छोटे छोटे निशानात नज़र आएँ तो वो भी बीमारी की वजूहत होती हैं तो उसके लिए पेस्टिसाइड तो हम इस्तेमाल करते हैं लेकिन साथ साथ एहतियाती तौर पर ऐसे पत्तों को उतार देना चाहिए उसके साथ साथ ये जब अंदर गिरते हैं तो उसको भी आप हफ़्ते में एक मरतबा देख के गमले के अंदर से उनको निकाल के बाहर फेंक दीजिए उसके बाद जब आप अगला कदम इसमें देखेंगे तो गमले जो हैं उनके आउटर लेयर पे बाहर वाली साइड पे सफ़ेद कलर के नमी के निशानात नुमाया हो जाते हैं ये नमी के निशानात जो हैं ज़्यादा देर पानी इसके अंदर जब ठहरा रहता है उस सूरत में होते हैं अदरवाइज़ वो नहीं सामने आते तो जब वो सामने आएँ तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप पानी का फुहार मार के उनको तेज़ किस्म की उसको साफ़ कर लें अगर इस तरह ना हो तो आप किसी जैसे पत्तों को साफ़ किया जाता है वैसे आप किसी कपड़े के साथ उसको इर्द गिर्द साफ कर लें अच्छा अब बात हो जाए आखिर में मैं बात करना चाहूँगा बेबी प्लांट जो मैंने दूसरे एक गमले में लगाया था पिछली मैंने वीडियोस में अपलोड की थी जिसका लिंक में भी आपके साथ शेयर कर दूंगा आप देखें कि उसके साथ एक और जो है वो ग्रो कर गया है ये साइड पे जो है ये इसके साथ ग्रो कर गया है जो कि अब काफ़ी बड़ा हो गया हुआ है तो इससे आपको इसकी प्रोग्रेस का अंदाज़ा हो जाएगा ये आप ट्राई करें अपने घर में स्नैक प्लांट बहुत बेहतरीन है इस तरह से बढ़ाने के लिए बड़ा ही मौजूप होता है तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए इसके साथ ही आज की वीडियो का वक्त ख़त्म होता है आपसे इजाज़त चाहूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और अपना बहुत ख्याल रखिए दुआएं दीजिए और दुआएं इकट्ठी करें अल्लाह हाफिज़